तो गुजरात फर्स्ट की टीम ए के शर्मा खास बातचीत कर गुजरात ना पूर्व अधिकारी यूपी सरकार ना मंत्री ए के शर्मा साथे गुजरात फर्स्टे बातचीत कर सूर्यवंशी भगवान रामनी नगरी सूर्य ऊर्जा से चाले एके शर्मा कहते ગુજરાતના પુરવાયસ અધિકારી અને ઉત્તર પ્રદેશના ઉર્જા મંત્રી એકેશર્મા સાહેબ આપણી સાથે શર્માજી ગુજરાત બાદવે ઉત્તર પ્રદેશની જવાબદારી અને ખાસ કરીને જે ક્ષેત્રની અંદર આપ મંત્રાલય સંભાળો છો તેનું આ સમિટ યોજાઈ રહી છે ગુજરાતમાં કઈ રીતે જોઈ રહ્યા છો આ સમિટ અમારા ભાવ સરકાર કે એમેનાવી મંત્રાલય કે માનની મંત્રી પેલા જોશીજીને આયોજિત કર્યા છે उनको इस सफल समिट के लिए मैं बहुत बहुत शुभकामना बधाई और साधुवाद देता हूँ खास करके माननीय प्रधानमंत्री जी ने रीनबल एनर्जी के क्षेत्र में जो विजन दिया है पूरे देश को और वर्षों पहले उन्होंने दिया है जब वो गुजरात के मुख्यमंत्री थे तब भी वो कहते थे कि अब जमाना उसी का आ रहा है क्लाइमेट चेंज की दृष्टि से और ग्लोबल वार्मिंग की दृष्टि से उन्होंने पहला सोलर पार्क यहाँ सेटअप किया सोलर एनर्जी की दिशा में आगे बढ़े क्लाइमेट चेंज डिपार्टमेंट उन्होंने सेटअप किया फिर बाद में जब प्रधानमंत्री बने तो पूरे देश को उन्होंने इस तरफ संचालित किया पूरे वर्ल्ड को विश्व को उन्होंने भरोसा दिलाया कि रीन्यूबल एनर्जी से भी हम अपनी ऊर्जा की मांगें पूरी कर सकते हैं उस दिशा में हम सभी राज्य के जो नुमाइंदे हैं उसी दिशा में हम लोग काम कर रहे हैं माननीय प्रधानमंत्री जी का जो विज़न है दो हजार तक 500 गीगावाट का और 2070 तक नेट जीरो करने का उस दिशा में उत्तर प्रदेश जैसे राज्य भी काम कर रहा है सौर ऊर्जा हो चाहे हाइड्रोजन एनर्जी हो चाहे बायोमास हो सभी की हमने पॉलिसीज बनाई हैं दो से लेकर के चौबीस तक की के क्षेत्र में और बहुत तेज़ी से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं माननीय प्रधानमंत्री जी का जो संसदीय क्षेत्र है बनारस वहाँ हमने बहुत बड़े पैमाने पे पीएम सूर्य घर की भी की भी हमने कार्रवाई की है पूरे प्रदेश में हम लोग बहुत तेजी से इन सभी क्षेत्रों में आगे बढ़ रहे हैं अच्छा, गुजरात में मोटेरा सूर्य मंदिर पहला जो विलेज सोलर विलेज माना गया है अयोध्या से उस तरह से, से करने के लिए प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश, प्रदेश में पहली सोलर सिटी भगवान राम की जो सूर्यवंशी थे भगवान राम की सूर्यवंश की नगरी अयोध्या को हमने पहली मॉडल सोलर सिटी बनाया है वहाँ ज़्यादातर घरों में अब सौ ऊर्जा का संचालन हो रहा है स्ट्रीट लाइटें लगभग सवा दस किलोमीटर से ज़्यादा विश्व की सबसे बड़ी अगर सोलर स्ट्रीट लाइट की श्रृंखला कही जाए तो अयोध्या में लगा करके हम लोगों ने खड़ा किया है वाटर ए टी एम्स सौ ऊर्जा से संचालित हो रहे हैं हमारी सरजू नदी में चलने वाली जो बोट्स हैं वो सौर ऊर्जा से संचालित हो रही हैं चौराहे हमारे सौर ऊर्जा से वहाँ ऊर्जा की चमक रहे हैं इतना ही नहीं चालीस मेगावाट का एक बहुत बड़ा प्लांट भी वहाँ अयोध्या में बनकर के तैयार है और अयोध्या की लगभग दस प्रतिशत से ज़्यादा ऊर्जा की जो मांग है वो सौर ऊर्जा से પહેલો સૌર ઉર્જાથી સંચાલિત નગરી જે છે તે અયોધ્યા બનાવવામાં આવશે અને જે પ્રકારે પ્રધાનમંત્રીએ પણ પોતાની આજની સ્પીચની અંદર તેનો ઉલ્લેખ કર્યો અને ગુજરાતના પૂર્વ આઈએસ અધિકારી એ કે શર્મા અને હાલના ઉત્તર પ્રદેશ સરકારના ઊર્જા મંત્રી પણ કહી રહ્યા છે કે સૂર્યવંશી ભગવાન રામની નગરી અયોધ્યા જે છે તે સૂર્ય ઊર્જાથી સંચાલિત થશે તે પ્રકારની કામગીરી જે છે તે ઉત્તર પ્રદેશ સરકાર કરી રહી છે કેમેરામેન योगेश ठक्कर निकुंजारी गुजरात फास्ट गांधीनगर